हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज है सैटरडे और मुझे हिचकियाँ आ रही है फॉर सम रीज़न। कोई याद कर रहा रहेगा मुझे। अभी रात के आई थिंक ऑलमोस्ट 3 बज गए हैं एंड आई डोंट नो रात में कौन याद कर रहा है मुझे। सो विद दैट सेड लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सॉरी, ये पूरे वीडियो में मुझे हिचकियाँ आने वाली है, सो रियली सॉरी अबाउट दैट। सो लेट्स स्टार्ट। तो दिस वीक इट वॉज नॉट सो मच हैपनिंग, बट ये वीक से मैं एक्सरसाइज स्टार्ट कर चुका हूँ, एक्सरसाइजेस, बॉडी एक्सरसाइजेस। सो लेट्स सी। अब मेरा गोल है एटलीस्ट लाइक मतलब नॉर्मल डिसेंट बॉडी बनाने तक मेरा टारगेट है। वो टारगेट तक आई विल बी प्लानिंग टू वो टारगेट तक आई विल बी प्लानिंग टू लाइक डू द फिटनेस। ऑफकोर्स फिटनेस का जर्नी कभी रुकता नहीं है, दैट इज़ द मेन थिंग, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप माइलस्टोन्स इन योर जर्नी। So if you keep milestones in your journey, what like you start slowly and slowly achieving whatever you want. So वो कुछ क्या ज़्यादा ही हो रही है फ्रीक्वेंसी। It's not stopping. So that is the main thing that I wanted to say. Aside from that, ये वीक ऐसा कुछ ज़्यादा हुआ नहीं। एंड हाँ, टॉकिंग अबाउट मेरा प्रेजेंटेशन, वो अच्छा गया। आई टोल्ड यू दैन कि वेन एवर यू आर थिंकिंग कि अरे बहुत डर लग रहा है, प्रिपेयर फॉर इट एंड इवेंचुअली आपका जो भी कोई काम रहेगा वो अच्छा ही जाएगा। सो विद दैट सेड काफ़ी कुछ अचीव हो गया है ये वीक में। सो अभी मेरा प्लान था कि आई वॉज प्लानिंग टू बाय अ फ्यू गैजेट्स। एक दो गैजेट्स बाय करने का था। कुछ माइट बी 10,000 का है, जो कि माइट बी एप्पल का वो ईयरपॉड्स आता है ना, वो है। बट द थिंग इज़ कि instead of buying वो 10,000 का एप्पल का ईयरपॉड्स, आई कैन इन्वेस्ट इट समवेयर विच इज़ यू नो इंक्रीजिंग स्लोली एंड स्टेडीली। सो वो भी एक है, क्योंकि ईयरपॉड्स तो इवेंचुअली 2-3 साल में ख़राब हो जाएगा एंड जो 10,000 है वो 2,000 पे आ जाएगा। सो दैट इज़ माई प्लान। मतलब अभी फ़िलहाल तो सोच रहा हूँ। असाइड फ्रॉम दैट, अभी नेक्स्ट मतलब कल भी जाने का है। आज ही बेसिकली, आज मतलब फ्राइडे को ही बेसिकली मेरा फर्स्ट डे था एक्सरसाइज का। फिर कल भी जाने का है एंड इवेंचुअली आई हैव टू गो आई डोंट हैव टू गिव अप। It was a very intense exercise and yes, I want to do intense exercise just to get fit overall, क्योंकि काफ़ी एक्सरसाइजेस है जो यू नो you have to do, so just to get fit and a lot of things, hiccups. So इसके वजह से एंड असर। और दूसरी बात तो लाइक माई फादर सॉ, वो मैं कार देखने गया था स्कोडा का। तो फादर सॉ ही वाज आस्किंग, अरे क्या कार लेने वाला है क्या? तो बोला पापा इतने पैसे नहीं है मेरे पास। मतलब मैंने वही बोला कि वी हैव टू कीप माइलस्टोन्स इन आवर जर्नी। तो अभी तो पैसे नहीं है, बट कल जाके पैसे आएंगे तभी देख लेंगे। अभी फ़िलहाल तो लेट्स सी क्या कर सकते हैं, कैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसा हाउ वी कैन ग्रो, व्हाट वी कैन प्लान। ये सब सारी चीज़ें है। सो वो एक है। सो यू हैव टू बेसिकली, मेरा ये कहना है कि आज के वीडियो में यू हैव टू प्लान आउट योर जर्नी, मेक योर माइलस्टोन्स वेरी स्मॉल so that you
slowly and steadily keep on achieving, rather than if you keep a big milestone और अभी starting में ही आप हार जाते हो, then like you just directly lose motivation. So that is my point. अभी let's see, मेरा तो मतलब आई थिंक लास्ट वीक में ही मैं ऑफिस ट्रिप पे गया था, बट मैंने उसके बारे में वीडियो कुछ बनाया नहीं. सॉरी फॉर दैट. आई वांटेड टू मेक अ वीडियो, बट या लेट्स सी. अभी और भी सारे ट्रिप्स रहेंगे. वैसे भी घर से गाली मिल रही है, क्योंकि हर एक ट्रिप में मेरे मिनिमम 2-2 हज़ार रुपये जा रहे हैं. सो दैट इज़ ऑल्सो वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट. So we can do various nearby trips also. So वही प्लान चल रहा है मेरा. Let's see कि क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं. बारिश भी है, उसका कुछ इतना टेंशन नहीं है मुझे, क्योंकि फ़ोन इज़ लाइक वाटर रेजिस्टेंट. सो उसका कुछ इशू नहीं है. द ओनली थिंग इज़ कि द ट्रैवलिंग, द टाइम टेकन for everything increases whenever it is raining. Even the cost increases whenever it is raining. So वो सब चीज़ें दिमाग में रख के we have to make this plan. So यही देखते हैं. So let's see tomorrow where we are planning to go. And yes, I think that's all for this video. एंड टुडे आज का मॉरल ऑफ द स्टोरी था कि कीप योर माइलस्टोन्स वेरी वेरी लाइक नियर बाय, सो दैट यू आर अचीविंग स्लोली एंड स्टडीली. क्योंकि वो बोलते हैं ना कि स्लो एंड स्टडी विंस द रेस. सो दैट्स इट. सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो. इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. एंड होप माई हिकअप्स गो right by whenever I sleep right now. So thank you so much for watching. Bye.